ओहो, कहीं से हम घूम के आ रहे थे, आज अचानक ये जंगल में हमारी गाड़ी आगे को नहीं बढ़ी, तो हम फंस गए इस जंगल में। अब क्या किया जाए, बड़ी समस्या है। चलती का नाम, गाड़ी रुक जाए तो। उत्तम भाई से हमने कल कांटेक्ट किया था। उत्तम भाई कह रहे हैं कि इस गाड़ी का एक्सल में अब गाड़ी हमारी ख़राब हो रही है यहाँ पर। और मैंने सोचा था आज ब्लॉग बनाऊंगा बढ़िया करके। ये अभी यहाँ धामी जी आ रहे हैं, मुख्यमंत्री उत्तराखंड, तो इस वजह से सीपी वाले बहुत परेशान कर रहे हैं, कह रहे हैं गाड़ी हटाओ। अब मैं कैसे हटाऊं बताइए, गाड़ी इतनी प्रॉब्लम कर रही है, स्टार्ट होकर आगे नहीं बढ़ रही है, पता नहीं क्या हो गया इसमें। तो यार ये बताओ, अब हमारी गाड़ी ख़राब हो गई, हम इसमें क्या कर सकते हैं यार दीवान जी? नहीं, क्या करते हैं, अब काम सही कराना पड़ेगा, उसके बाद ही होगा जो होगा। हाँ, वो तो बात ठीक, काम तो करा रहे हैं हम, और लेकिन हम इसमें कुछ कर सकते हैं? हमने जबरदस्ती कर सकते हो अभी कुछ, क्योंकि तुम्हारे पास भी वो है ही नहीं, तो कहाँ से करोगे सही? तो हमने ज़बरदस्ती, दीवान जी हमने ज़बरदस्ती थोड़ी ख़राब करी गाड़ी यार। आप कह रहे हो हटाओ हटाओ इसको, हम कैसे हटाएं बताइए? चलो चलो काम कराओ, फिर काम कराओ। जब हमने स्टार्ट करी ना, तो स्टार्ट करके आगे नहीं बढ़ रही है। क्लच दबा के जैसे गियर में डाली तो फिर आगे नहीं बढ़ रही है। एक्सल गया। प्रयास भाई कह रहे हैं कि हमारा राइट साइड का एक्सल चला गया। यानी कि एक्सल में क्या होता है, एक्सल टूट गया होगा, इसका बेरिंग कट गया होगा। अच्छा, I'm used to staying with you. Would you be waiting? देखिए इसका पूरा ये बेरिंग टूट गया है, यहाँ बेरिंग टूट चुका है, टूट गया ना। देखो आप जो है इसको करा के जल्दी से जल्दी लेके आओ ना, तभी तो मैं तब तक यहाँ चुपचाप बैठे रहूँगा यार। मेरे लिए 2 घंटे लगेंगे, तो 2 घंटे में खाली बैठे रहूँगा। कुछ दया करो यार गुरु। पॉपकॉर्न ले आओ वहाँ से, पॉपकॉर्न खाते रहिए बैठ के। अकेला ये जंगल में मैं यार बैठे रहूँगा। अब तक गाड़ी छोड़ के भी कहीं नहीं जा सकता हूँ, मुझे तो गाड़ी पे रहना ही पड़ेगा। दो घंटे से गाड़ी में फंसा हुआ था, वहीं बैठा था, भूख लग गई थी बहुत खतरनाक वाली। अब जा रहा हूँ घर में खाना खा के पैदल, बाइक घर ही छोड़ दी है, पैदल जा रहा हूँ। बहुत दूर है, करीब 1-1.5 किलोमीटर है। पैदल जा कर के देखता हूँ उत्तम भाई या फैज़ान भाई कोई आ गए तो गाड़ी जो है रहेगी, नहीं तो कहीं सोना पड़ेगा मुझे आज गाड़ी में। ये देखो अब हम चलते जा रहे हैं मंदिर के पास, थोड़े आगे तक का है मंदिर, तो मैं चलते जा रहा हूँ। देखो तो थोड़ा आगे है हमारी गाड़ी। अरे फिर से ट्रैफिक रोक दिया गया है, लग रहा है कितना जाम लगा है, भयंकर वाला, खतरनाक। अब खुला है जाम, धामी जी गए हैं तो जाम खुला है, और सारी गाड़ियाँ धड़ धू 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 करके निकल रही हैं गाड़ियाँ। ये देखो एक साथ ही खोला गया है जाम। धामी जी भी चले गए आ कर के, मगर हमारा बारिश शुरू हो गई, फिर से बारिश शुरू हो गई यार, क्या करा जाए, हद तेरी का आज का तो तीन ही खराब है भाई वो। अरे मैकेनिक तो आ गए फैज़ान भाई,
पर वो आकर के गाने सुनने लगे और शाम होती चली जा रही है, बाहर बारिश आ गई है। कैसा होगा हमारा ये गाड़ी, हम घर कैसे ले जा पाएंगे बताइए। तो देखो यहाँ बैठ के गाने सुन रहे हैं। I'm used to waiting. Are you? Would you be waiting there too? I'm used to staying. Would you? Would you be waiting? Dopamine when you send pictures. When you send pictures. Can't be waiting. Can't be waiting. Oh, dopamine when you send pictures. कितना टाइम लगेगा अभी? आधा घंटा। उत्तम भाई नहीं आए? काम है दुकान पे यार। यार ये भी तो काम ही है यार, हम पैसे नहीं दे रहे क्या यार? अरे तो और काम भी तो है दुकान में, सबको लोड नहीं पाया, सारा लोड यहीं आ जाना है दुकान में। यार हम तुम्हारे मेन ग्राहक हैं यार, खास ग्राहक हैं हम तुम्हारे। तो एक काम कर, दुकान बढ़ा देते हैं फिर। दिल संभल जा जरा, मोहब्बत करने चला है तू। आप ऐसी जगहों में अगर फंस जाते हो तो कभी भी चिंता मत करो, सब काम हो जाएगा, हौसला रखो। ये ऐसे मैकेनिक आ जाएंगे फैजान जैसे, तो आप फंसोगे नहीं जंगल में। हम इस वीरान जंगल में फंसे हुए थे, देखो इन्होंने हमारी गाड़ी सही कर दी, अब हम घर जाएंगे। Would you be waiting? अंग्रेजी के वर्ड्स बोल ले रहे हो। जंपिंग रॉड, कंट्रोल, ये क्या बोला इसको? कंट्रोल आर्म का बूस्ट भी ख़त्म है, कंट्रोल आर्म। और ये ऊपर है जंपिंग रॉड, जंपिंग रॉड का बूस्ट भी बदल देना कह रहे हैं। अगर बदल लो तो अच्छा है, जो बता रहे हैं उसका डॉक्टर हैं ये गाड़ी के, ये कह रहे हैं तो बदल लेना चाहिए, नहीं तो ऐसे ही फंसो जंगल में।